नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो में आपके साथ बात करूंगा आप अपने इन्फिनिक्स हॉट 10 फ़ोन में रिंगटोन को किस तरीके से बदल सकते हैं। दोस्तों, तो रिंगटोन बदलने के लिए दोस्तों आप जाएंगे अपने फ़ोन की सेटिंग में जाने के बाद में दोस्तों आपने नीचे स्क्रॉल करना है, साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद में थोड़ा नीचे स्क्रॉल करेंगे दोस्तों, यहाँ से आप रिंगटोन सेट करेंगे। जैसे फ़ोन रिंगटोन आप 1 पर क्लिक कर देंगे, यहाँ से आपके जो फ़ोन के रिंगटोन्स हैं दोस्तों वो यहाँ पर शो जाएंगे। आपको जो भी रिंगटोन पसंद है आपने उस पर क्लिक करना है और यहाँ पर ओके पर इसे सेट कर देना है। इस तरीके से आप अपने इन्फिनिक्स हॉट 10 फ़ोन में फ़ोन रिंगटोन्स को बदल सकते हैं दोस्तों।